तो ये है अपनी HF डिलक्स, जो कि करीब 60,000 रुपये की प्राइस से स्टार्ट हो जाती है। 100 सीसी का इसके अंदर इंजन आता है और 7.02 bhp की पावर जनरेट करती है। 9 लीटर का फ्यूल टैंक आता है और बहुत ही बेस्ट गाड़ी है अपने माइलेज को लेके। माइलेज की बात करें तो लगभग 70 से लेके 90 तक का इसका माइलेज आता है अपने TVS की गाड़ियों को, और बजाज की प्लेटिना से 1000 को भी फेल करती है। तो बहुत ही अच्छी गाड़ी है। माइलेज चाहिए तो ज़रूर परचेज इसको कर लो।